Student, welcome to BSET Academy online classes. In the previous video, I was discuss about the admission of a new partner and what is the effect at the time of admission of partner in partner's capital account and other circumstances. In this video, I am going to discuss about the change in profit sharing ratio at the time of admission of a new partner. Dear student, when a new partner receives his share of profit from the old partners in the favor of when the old partners sacrifice of a share of their profit in favor of a new partner and calculation of new profit sharing ratio among the partners becomes necessary. जब भी old partner अपने profit share से जब new partner के लिए share sacrifice करते हैं, उस केस में new profit sharing ratio calculation करना जरूरी हो जाता है. और ये चीजें हम कई cases के process से हम इसको समझ सकते हैं. अलग अलग केस में अलग अलग conditions हैं, जिसमें पहला केस है कि when only new partner's share is given, सिर्फ new partner का share दिया हो, means to say new profit sharing ratio is not given. इस केस में ये भी चीजें include होना चाहिए कि only new partner's share is given and the new profit sharing ratio is not given. In this case, suppose that A and B are partners sharing profit and losses in the ratio of 3:2. A new partner C is admitted for 1/5 share in the profit. एक new partner C admit हो रहा है 1/5 share के लिए. इस केस में आपको new profit sharing ratio calculate करना है, तो सबसे पहले आप remaining share calculate करेंगे. Remain share is equal to 1 minus 1 by 5 is equal to 4 by 5. This 4 by 5 remain profit will be distributed between the old partners in old ratio. In this case, the A's new share will be A's new share is equal to 4 by 5 multiply 3 by 5. 40 का 12, 5 का 25. ये चीज हो गई. अब इसी तरह B का न्यूसेंट कर लेंगे. 20 new share is equal to 4 by 5 multiply 2 by 5. 8 upon 25. You can see that the new share of C is 1 upon 5. C's share is equal to 1 upon 5. अब हमको इस 1 upon 5 को इस 25 के denominator में equal करना पड़ेगा. इसलिए हम इसको क्या करेंगे, 5 से numerator और denominator दोनों में multiply कर लेंगे. तो 5 upon 25 हो जाएगा. अब देखिए, A का new share मिल गया, B का new share मिल गया और C का share पहले से दिया हुआ था, 5 by 25 हो गया. तो मैं new profit sharing ratio sharing ratio क्या हो जाएगा, 12 8 5. सबका denominator same है, 12 8 5. ये new profit sharing ratio हो जाएगा A B और C का. ठीक है, ये आपको मिलेगा new profit sharing ratio. It means in this case when new partners share is given and new profit sharing ratio is not given. New profit sharing ratio नहीं दिया है, old profit sharing ratio दिया है और new partner का share दिया है. मतलब old partners old ratio दिया है old partner का और new partner का जितना उसको share के लिए admit किया गया profit में वो चीज दिया गया है. उस केस में आप new profit sharing ratio calculate करने के लिए ये प्रोसीजर
partner obtains his share from the old partner in a certain ratio. कि अगर कोई न्यू पार्टनर एडमिट हो रहा है और वो जो ओल्ड पार्टनर पहले से है ओल्ड पार्टनर से अपना जो प्रॉफिट का शेयर है वो उनसे किसी पर्टिकुलर रेशियो में ऑब्टेन कर रहा है पर्टिकुलर रेशियो में रिसीव कर रहा है उस केस में सपोज दैट ए बी एंड सी पार्टनर्स है इनका रेशियो है 3:2 or 1 डी एक न्यू पार्टनर एडमिट हो रहा है डी का शेयर 1/8 शेयर के लिए एडमिट हो रहा है तो 1/8 शेयर के लिए एडमिट हो रहा है इसके साथ ही कह रहा है कि इस डी को प्रॉफिट देने के लिए बी सेक्रीफाइस कर रहा है 1/16 ऑफ हिज शेयर और सी सेक्रीफाइस कर रहा है 1/16 ऑफ हिज शेयर बी और सी सेक्रीफाइस कर रहे हैं ए नहीं सेक्रीफाइस कर रहा है कह रहा है कि बी और सी बी 1/16 अपने शेयर का दे रहा है और सी 1/16 अपने शेयर का दे रहा है आप इसको थोड़ा सा आप मैन्युअली भी कैलकुलेट कर सकते हैं बी और सी के शेयर को अगर हम ऐड करेंगे 1/16 + 1/16 = 2/16 means 2 under 2, 2 under 16, 1/8 अब देख रहे हैं कि इन दोनों ने बी और सी ने जितना सेक्रीफाइस किया है डी का उतना ही आपका न्यू शेयर है तो इस तरह से आप देख लेंगे और बी और सी जितना सेक्रीफाइस करेंगे आप उनके ओल्ड शेयर में से उतना ही क्या करेंगे लेस करेंगे उस केस में आप क्या करेंगे कि आप ये जितना सेक्रीफाइस करेंगे लिखेंगे एज न्यू शेयर एज न्यू शेयर तो ए देख रहे हैं ये बिल्कुल भी सेक्रीफाइस नहीं कर रहा है ये सेक्रीफाइस नहीं कर रहा है ठीक तो ए जब सेक्रीफाइस नहीं कर रहा है इसका शेयर जो पहले था 3/6 वही 3/6 रहेगा लेकिन बी का न्यू शेयर क्या होगा बी न्यू शेयर is equal to 2/6 - 1/16 ये हो जाएगा अब यहाँ पे एलसीएम निकाल लीजिए 6 और 16 का 2 3 6 2 8 16 3 2 4 2 2 1 3 2 2 4 2 8 2 16 3 48 यानी कि इसका जो एलसीएम हो रहा है वो 48 हो रहा है 48 कर लिए 6 8 48 8 2 16 16 3 48 और 1 3 3 ये आपका हो गया 13/48 अब सी का देख लेते हैं सी इज न्यू शेयर अब डी का शेयर है तो डी का शेयर आप देख रहे हैं यहाँ पे 1/8 है तो डी शेयर इसको भी इक्वल कर लेंगे इसी के डिनोमिनेटर में 48 के डिनोमिनेटर में डी शेयर इक्वल टू 1/8 मल्टीप्लाई 6 मल्टीप्लाई 6 6/48 अब देखिए ए का भी अब यहां पर ए का 3/6 है इसको भी हम 48 में कन्वर्ट करेंगे यहां पर इसको भी हम 8 से मल्टीप्लाई कर देंगे और 8 3 = 24 हो जाएगा 6 8 = 48 ये भी आप कर दिए अब देखिए ए का भी देखिए 24/48 बी का 13/48 सी का 5/48 और डी का 6/48 सो द न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या हो जाएगा आपका ए का 24/48 24 बी का 13 सी का 5
और D का 6. इस तरह से आपका ये न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हो जाएगा A, B, C और D का. ये न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, जब भी अगर ऐसा अगर कंडीशन आता है तो आप ऐसे ही न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कैलकुलेट करेंगे. और इसमें ये कोई जरूरी नहीं कि यहां पे ये 1/16 B भी सैक्रिफाइस कर रहा है, 1/16 C भी सैक्रिफाइस कर रहा है. इसका मतलब ये नहीं कि ये हमेशा ही ऐसे ही हर एक क्वेश्चन में होगा. इसका मतलब कि बी और सी इक्वली सैक्रिफाइस कर रहा है. यानी कि यहां पे अगर सैक्रिफाइसिंग रेशियो की बात करेंगे तो सैक्रिफाइसिंग रेशियो जो होगा वो हो जाएगा आपका 1:1. क्योंकि देखिए दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो 1:1 का सैक्रिफाइसिंग रेशियो हो जाएगा. अब नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है केस 3, कह रहा कि वेन इक्वल प्रोपोर्शन कंट्रीब्यूशन बाय ओल्ड पार्टनर्स फॉर न्यू पार्टनर्स. कहता है कि अगर न्यू पार्टनर के लिए जो ओल्ड पार्टनर है वो अपने प्रॉफिट में से उसके शेयर के लिए इक्वल प्रोपोर्शन दे रहा है. मतलब कि अगर सपोज दैट ए एंड बी दोनों का अगर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो 5:4 है और एक न्यू पार्टनर सी एडमिट होता है तो सी का शेयर 1/3 है. तो 1/3 शेयर के लिए एडमिट हुआ है और एक कह रहा है कि इक्वल प्रोपोर्शनल कंट्रीब्यूशन कर रहा है. यानी कि अब देखेंगे कि ए कितना सैक्रिफाइस करेगा और बी कितना सैक्रिफाइस करेगा. यहां पर लिखेंगे हम ए सैक्रिफाइस. तो आप देख रहे हैं कि इक्वल प्रोपोर्शन में तो जो ये 1/3 जो सी का न्यू शेयर है इसी को हम इक्वल प्रोपोर्शन में बांटेंगे. मींस टू से 1:1 में बांटेंगे 1/3 को. 1/3 मल्टीप्लाई 1/2 1/6 हो जाएगा. इसी तरह बी का सैक्रिफाइस निकालेंगे. बी कितना सैक्रिफाइस करेगा तो ये भी हो जाएगा 1/3 मल्टीप्लाई 1/2. यानी 1/6 दोनों क्या करेंगे सैक्रिफाइस करेंगे. अब ए का न्यू शेयर क्या होगा एस न्यू शेयर. अब ए का न्यू शेयर कितना होगा इतना तो ये अपने प्रॉफिट में से सैक्रिफाइस कर दिया तो अब ये हो जाएगा 5/9 - 1/6. 9/6 का एलसीएम निकालेंगे यहां से 9, 6, 2, 9, 2, 3, 6, 3, 3, 9, 3, 1, 3, 3. एलसीएम निकालेंगे 2, 3, 6, 3, 18. तो ये हो जाएगा 18 एलसीएम हो जाएगा. और 9, 2, 18, 2, 5, 10, 6, 3, 18, 3, 1, 3. ये हो जाएगा 7/18. ये ए का न्यू शेयर होगा. बी का न्यू शेयर कितना होगा बी का न्यू शेयर इक्वल टू 4/9 माइनस ये भी 1/6 सैक्रिफाइस कर रहा है अपने शेयर से. इसको भी हम क्या करेंगे कैलकुलेट कर लेंगे. 9 2 18 2 4 8 - 6 3 3 ये आ गया 5/18. अब जो न्यू पार्टनर है सी जो न्यू पार्टनर है इसका 1/3 शेयर है इसको भी आप इक्वल करेंगे. लिखेंगे सी शेयर इक्वल टू 1/3. आप इसको 18 के फॉर्म में लाएंगे तो 3 6 18 6 6/18 हो जाएगा. अब देखिए सबका डिनोमिनेटर सेम हो गया ए बी और सी का. अब ये न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो यहाँ पे कितना आ जाएगा न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वल टू 7:5:6. ये आपका ए बी और सी का न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हो जाएगा. और इनका सैक्रिफाइसिंग रेशियो क्या हो जाएगा सैक्रिफाइसिंग रेशियो 1/6 ए सैक्रिफाइस कर रहा है और 1/6 बी सैक्रिफाइस कर रहा है. जो सैक्रिफाइसिंग रेशियो होगा सैक्रिफाइसिंग रेशियो जो हो जाएगा वो हो जाएगा 1:1 सैक्रिफाइसिंग रेशियो हो जाएगा. इस तरह से ये तीनों केस है. इन तीनों केस के बेस पे आप सैक्रिफाइसिंग रेशियो और न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कैलकुलेट करेंगे.